लक्ष्मण देवरवा, कैसना प्रभु जी मोर। कैसने बारे लक्ष्मण देवरवा, कैसना प्रभु जी मोर। पूछतारी से आहू मैया, तुम ही हो साथी, तुम ही सहारे, कोई न अपना सिवा तुम्हारे। तुम ही हो नैया, तुम ही खेवैया, तुम ही हो बंधु सखा, तुम ही हो। सुनाइए, आप भी बहुत अच्छा गाती है। तुम ही हो माता पिता, तुम ही हो, तुम ही हो बंधु सखा, तुम ही हो। तुम ही हो माता पिता, तुम ही हो, तुम ही हो बंधु सखा, तुम ही हो। तुम ही हो साथी, तुम ही सहारे, कोई न अपना सिवा तुम्हारे। तुम ही हो साथी, तुम ही सहारे, कोई न अपना सिवा तुम्हारे। तुम ही हो नैया, तुम ही खेवैया, तुम ही हो बंधु सखा, तुम ही हो। तुम ही हो माता पिता, तुम ही हो, तुम ही हो बंधु सखा, तुम ही हो। तो इन चारों बहनों की जो आवाज़ है, हम बारी बारी से आप लोगों को सुनाएंगे। मन को मोह लेने वाली, मनमोहक और मधुर, एकदम इन लोगों के आवाज़ में मिठास भरा हुआ है। और सबसे छोटी ये लाडली इन लोगों की बहन है, ये छोटी गुड़िया है, और इनका भी आवाज़ काफ़ी मधुर है। हम इनके भी मुखार बिंदु से एक गाना सुनेंगे, आप लोगों तक पहुंचाने की कोशिश करेंगे। चलिए बुआ, एक आप सुनाइए। अभी सुना रही थी लक्ष्मण देवरवा। लक्ष्मण देवरवा आपका गाना काफ़ी वायरल हो रहा है, इसको आप सुनाइए। कैसन बड़े लक्ष्मण देवरवा, कैसना प्रभु जी मोर। कैसने बड़े लक्ष्मण देवरवा, कैसना प्रभु जी मोर। पूछतारी से आहू मैया, पूछतारी से आहू मैया, गिरता नैनवा से लोर। पूछतारी से आहू मैया, कैसने बड़े लक्ष्मण देवरवा, कैसना प्रभु जी मोर। पूछतारी से आहू मैया, पूछतारी से आहू मैया, गिरता नैनवा से लोर। पूछतारी से आहू मैया। वाह, बहुत सुंदर आवाज़। ये छोटी गुड़िया का भी आवाज़ काफ़ी सुंदर है। अब हम इन लोगों की जो